तो अभी हम बैठे हुए हैं टाटा सफारी के अंदर, डार्क एडिशन है ये, एंड ये है XT प्लस वेरिएंट। एंड अगर बात करें इसके साउंड क्वालिटी की ना, तो यहाँ पे आपको जो है स्पीकर देखने के लिए मिल जाते हैं, एंड साथ में यहाँ पे ट्विटर भी देखने के लिए मिल जाते हैं। सो करते हैं इसकी वॉल्यूम को इंक्रीज़।